खांसी खुद कोई रोग नहीं है, बल्कि यह दूसरे रोग का लक्षण भर है। सर्दी निमोनिया, तपेदिक, दम्मा, ब्रोंकाइटिस और जिगर की खराबी आदि रोगों में हुआ करती है। इसके लिए इमली के बीजों को सेक कर ऊपर वाले छिलके निकाल लें, फिर कूट कर चूर्ण बना लें। इस चूर्ण में आधा चम्मच शहद एवं 1 चम्मच ताज़ा घी मिलाकर सेवन करने से कफ युक्त खांसी में लाभ मिलता है। वंदे मातरम।